अच्छा तो दोस्तों, आज एक भाई ने हमें व्हाट्सएप पर अपने 125 बाइक की एक वीडियो भेजी है जिसमें उनका मसला इस तरह से है कि वो बाइक जब चलता है, कुछ किलोमीटर चलने के बाद बाइक जब गर्म होता है तो वो बाइक आवाज़ चेंज कर जाता है। तो जब ठंडी बाइक को स्टार्ट करते हैं तो बिल्कुल नॉर्मल है, और जब कुछ किलोमीटर चलने के बाद बाइक को अगर आप चेक करेंगे तो बाइक में से आवाज़ें आने लग जाती हैं। उसके इंजन में हीट अप होने की वजह से आवाज़ आती है। तो उस्ताद से भी मालूमात लेते हैं कि यार इसका क्या मसला है, और देखते हैं कि यार हमें आज इसका क्या सलूशन निकलता है। तो वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग है, चूँकि अक्सर लोगों के साथ ये मसला आता है कि 125 बाइक में खास करके कुछ किलोमीटर या कुछ रनिंग के बाद बाइक की इंजन की एक आवाज़ चेंज हो जाती है। किस वजह से वो भी आपको आज की वीडियो में समझ आ जाएगी। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद जी। है ना ठंडे इंजन ते आवाज़ नहीं आती जो चल जाती है ना 5-6 किलोमीटर ते गर्म होता है इंजन, वो आवाज़ आना स्टार्ट हो जाती है जो रेस छड़ने या क्लच फड़ने तो स्पीड चलाइए तो फिर नहीं आती आवाज़। कैमगरारी का तो मसला नहीं है। हाँ जी, इंजन गर्म होता है ना, इंजन गर्म होता है तो वाह थोड़ा गर्म हो जाना तो फिर आवाज़ आना स्टार्ट हो जाती, ठंडे इंजन च नहीं आती। जी आपके हिसाब से क्या मसला हो सकता है इनके 125 बाइक में। इनके 125 की ये मसला है कि गर्म होने के बाद जिस टाइम आवाज़ ज़्यादा देता है तो इसकी जो कैम की जो पिन है वो अवर साइज़ की लगा के उसमें जेनुइन छल्ला डाल के फिटिंग करें, आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। अच्छा, तो ये कहते हैं कि मतलब जब स्टार्ट करते हैं उस टाइम पे आवाज़ नहीं आती, थोड़ा सा गर्म होता है, ये कुछ किलोमीटर रनिंग के बाद ये आवाज़ आती है। वो गर्म होने के बाद जो है ना, जो उसका छल्ला जो होता है ना, कैम की जो पिन का जो छल्ला होता है वो बिल्कुल नरम हो जाता है। वो जो फिर छल्ला जो है वो बैठ जाता है, पिन जो होती है वो आवाज़ देती है। तो बहरहाल मेन जो आपका मसला है वो केम गरारी के अंदर ही है, इसके अलावा आपके बाइक में मसला नहीं है। और जब आप इस चीज़ का काम करवा लेंगे तो इंशाल्लाह आपका ये मसला हल हो जाएगा। ठीक हो गया, तो मतलब केम गरारी की जो पिन है वो ओवर साइज़ की लगा ले, मसला हल हो जाएगा। हाँ जी बिल्कुल, उसके आवर साइज़ की पिन लगा के और जेनुइन छल्ला डालें, ख़त्म हो जाएगी आवाज़। ठीक हो गया, उम्मीद है कि आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी होगी। मज़ीद इस तरह की वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।